अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हो हमारे यूट्यूब चैनल ऐसे मैकेनिकल टिप्स। अभी हम करंट चेक करेंगे। ये 154 जनरेटर है, करंट इसका बिल्कुल नहीं है। अभी इसका हम कॉइल चेंज करते हैं। कॉइल चेंज करके इसको चेक करते हैं कि अभी करंट आ रहा है या नहीं। इसके शील्ड खोलते हैं, शील्ड खोल के इसका कॉइल हम चेंज करेंगे। ये इसका कॉइल है, इग्निशन कॉइल है। ये करंट देते हैं, स्टार्टिंग के लिए होते हैं। ये ख़राब है, अभी इसको नया लगाएंगे। करंट नहीं दे रहा है। ये मैग्नेट है, मैग्नेट इसके आगे करोगे फिर कार्ड रखोगे एडजस्टमेंट के लिए। अगर कॉइल मैग्नेट के साथ टच होगा तो कॉइल ख़राब होगा। फिर ये कॉइल लगाने का तरीका है। इसमें कोई गत्ता रखना है, कार्ड हो। फिर निकाल दोगे कट। ये भी इसमें गैप है, रह गया। अभी करंट सही ज़बरदस्त देगा। ये अभी लग गया, शील्ड लग गया। अभी शील्ड फिट करके इसको चेक करेंगे करंट। यूनिक जनरेटर है। चेक करते हैं, करंट बिल्कुल ओके है। अभी प्लग को लगाते हैं, प्लग के बाद चेक करते हैं स्टार्टिंग इसका। ये भी प्लग लगा दिया।